أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم صدق الله العظيم سورة آل عمران کی دو آیتوں کی تلاوت آپ لوگوں کے سامنے کی گئی ہے. آخری جو آیت ہے اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جو لوگ اللہ سے کیے ہوئے عہد اور اپنی کھائی ہوئی قسموں کا سودا کر کے تھوڑی سی قیمت حاصل کر لیتے ہیں ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا اور قیامت کے دن نہ اللہ ان سے بات کرے گا نہ انہیں رحمت کی نظر سے دیکھے گا نہ انہیں پاک کرے گا اور ان کا حصہ تو بس عذاب ہوگا انتہائی دردناک عذاب. پرسوں ہم نے یہ بات سنی تھی کہ اہل کتاب یعنی یہود جو تھے وہ دینی لائن میں خیانت کرتے تھے, تورات میں رد و بدل کرتے تھے. گزشتہ کل ہم نے یہ سنا تھا کہ اہل کتاب میں سے یہود دنیاوی لائن میں بھی خیانت اور گڑبڑ کرتے تھے, لوگوں کا مال ناحق کھا جاتے تھے, اور جب ان سے پوچھا جاتا تو وہ یہ کہتے تھے کہ ہم چونکہ نبیوں کے اولاد میں سے ہیں, اللہ کے چہیتے ہیں, ما علینا فی الامیین من سبیل, ان پڑھ لوگوں کے ساتھ ہم جو بھی سلوک کریں ہماری کوئی باز پرس نہیں ہوگی, کوئی سوال ہم سے نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ویقولون علی اللہ الکذب, کہ لوگ اللہ کے معاملے میں بھی جھوٹ بولتے ہیں. اللہ کے وہاں قاعدہ یہ ہے بلا من اوفا بعہدہ واتقا فإن اللہ یحب المتقین. دو قاعدے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے. پہلا یہ ہے کہ ہاں جو اپنے عہد اور وعدوں کو پورا کریں, واتقا اور اللہ تعالیٰ سے ڈریں, فإن اللہ یحب المتقین, تو اللہ تعالیٰ متقیوں سے محبت کرتے ہیں, اس کو پسند فرماتے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ وعدہ وفا کرنے پر ان کو دنیا آخرت میں بہتر بدلہ عطا فرمائیں گے. اور ان الذین یشترون بعہد اللہ, جو لوگ قسمیں کھا کھا کر اور وعدے کر کر کے جھوٹے طریقے سے لوگوں کا مال کھا جاتے ہیں, جیسے کہ یہ یہود کہ وعدے بھی کرتے عہد بھی کرتے اور ضرورت پڑے تو قسمیں بھی کھا لیتے, لیکن وقت آنے پر وہ چیزیں واپس نہیں کرتے تھے, لوگوں کا حق کھا جاتے تھے ناحق طریقے سے, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کو پانچ طرح کا عذاب دیا جائے گا, پانچ طرح کی سزا ان کو اللہ تعالیٰ دیں گے. پہلی بات اللہ رب العزت نے یہ فرمائی کہ جو لوگ ناحق طریقے سے عہد اور وعدوں کو توڑ کر اور جھوٹی قسمیں کھا کھا کر لوگوں کا مال کھا جاتے ہیں ان کے لیے پہلی سزا ہے لا خلاق لہم فی الآخرہ, ان کو آخرت میں کوئی بدلہ یعنی جنت میں کوئی حصہ ان کو نہیں ملے گا, یہ لوگ جنت میں داخل نہیں ہوں گے. اگر غیر ہیں مسلمان نہیں ہیں تو ہمیشہ کے لیے داخل نہیں ہوں گے, اور اگر مسلمان ہو کر یہ کام کرتا ہے کہ جھوٹی قسموں کے ذریعے جھوٹے وعدوں کے ذریعے دھوکہ دے کر لوگوں کا مال کھا جاتے ہیں تو ان کو پہلے جنت میں داخلہ نصیب نہیں ہوگا, پہلے ان کو دوزخ میں جانا پڑے گا. تو پہلی سزا یہ ہے کہ ان کا جنت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا. دوسری بڑی سزا یہ ہے ولا یکلمہم اللہ, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان سے بات نہیں کریں گے. اب قیامت کے دن آدمی کی نجات ہوگی کہ نہیں ہوگی اس کا پورا دار و مدار اللہ کے رحم و کرم پر ہے,
उसके अलावा कोई और शॉर्टकट है नहीं। लेकिन अल्लाह जब बात ही नहीं करेंगे, उससे नाराज़ होंगे, गुस्से में होंगे, तो फिर उस आदमी की नजात कैसे हो सकती है? तो ये भी बहुत बड़ी सज़ा है। कुछ खुशनसीब तो वो होंगे जिससे अल्लाह ताला बात करेंगे, लेकिन ये ऐसे बदनसीब होंगे कि अल्लाह ताला उनके साथ बात करना भी गवारा नहीं करेंगे। जब बात नहीं करेंगे तो फरिश्तों को हुक्म होगा, ऑर्डर होगा, इनको जहन्नम में डाल दो। ये बहुत बड़ी सज़ा है। इस पर एक सवाल ये हो सकता है कि बाज़ रिवायतों में आता है कि अल्लाह ताला हर एक से बात करेंगे कयामत के दिन, हत्ता के मुशरिकीन से भी बात होगी, और मुशरिकीन भी कहेंगे वल्लाही रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, कि अल्लाह हम तेरी कसम खाकर कहते हैं कि हमने शिर्क किया ही नहीं दुनिया। वहाँ भी झूठ बोलेंगे, लेकिन बात होगी अल्लाह के साथ। और यहाँ है कि अल्लाह ताला बात नहीं करेंगे, दोनों में फ़र्क मालूम होता है। इसका जवाब उलमा ने यह दिया कि अल्लाह ताला प्यार मोहब्बत बड़ी जो बात होती है वो नहीं करेंगे ऐसे लोगों के साथ। ईमान वालों के साथ तो प्यार मोहब्बत वाली बातें अल्लाह ताला करेंगे, नरमी के साथ, लताफत के साथ बात होगी। और इनके साथ ऐसी नरम लहजे में बात नहीं होगी, इनके साथ एकदम ऑर्डर पास होगा, चलो निकलो यहाँ से, इनको डाल दो दोजख में, इस तरीके से उनके साथ बात होगी। तो ये दूसरी बड़ी सज़ा। तीसरी सज़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये सुनाई उन लोगों की जो लोगों का माल नाहक खा जाते हैं, झूठी कस्मों के ज़रिए और अहद और वादों को तोड़ते हैं, पूरा नहीं करते हैं। उनकी तीसरी बड़ी सज़ा वला यंजुर इलैहिम यौमल क़ियामा, अल्लाह ताला उनकी तरफ नजरे करम नहीं डालेंगे, देखेंगे भी नहीं उनकी तरफ क़यामत के दिन। ये बहुत बड़ी महरूमी है कि जिस अल्लाह ताला से जन्नत लेनी है वो अल्लाह देखे ही नहीं आदमी की तरफ। जब किसी से नाराज़गी होती है तो आदमी नजरें फिरा लेता है, अल्लाह ताला नाराज़ होंगे उसकी तरफ देखेंगे नहीं, करम और रहम की नज़र से नहीं देखेंगे। चौथी सज़ा वला युज़क्कीहिम, अल्लाह ताला उनको गुनाहों से पाक नहीं करेंगे, यानी वो लोग फिर उनका ठिकाना हमेशा के लिए क्या रहेगा, जहन्नम रहेगा। और पांचवी सज़ा है वलहुम अज़ाबुन अलीम, कि उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। अब जिस अज़ाब के बारे में अल्लाह ताला अलीम का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया, दर्दनाक जिसको अल्लाह कहे वो दर्दनाक कैसा होगा? आदमी दुनियावी आग में मामूली जल जाता है तो उसकी हालत ख़राब हो जाती, वहाँ कई हज़ारों साल से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जहन्नम की आग जलाकर रखी है। और जहन्नम में सिर्फ आग का अजाब नहीं होगा, तरह तरह से अजाब दिया जाएगा। और ज़र्रा बराबर एक दो सेकंड के लिए भी आदमी को राहत और आराम नसीब नहीं होगा जहन्नम। अल्लाह ताला फरमाते हैं उनके लिए दर्दनाक अजाब है। अब ये तो अल्लाह ताला ने एक आम कानून बयान फरमाया और यहूदियों में जो आदत थी वो बयान फरमाई। हम अपने बारे में सोचें कि कहीं ये चीज़ें हमारे अंदर तो नहीं, कि हम थोड़े से नफ़े के खातिर किसी से झूठा वादा कर देते हो या वादा करने के बाद उसको तोड़ देते हो, या हम थोड़ा सा फ़ायदा हासिल करने के वास्ते झूठी कस्में खा लेते हो। व्यापारी आदमी है, कम कीमत की चीज़ है और कसम खाकर, अरे ये तो तुम हो मौलाना इसलिए 500 रुपये में दे रहा हूँ, बाकी कसम खुदा की 1500 इसके आ जाए, हालांकि वो चीज़ होती 300 रुपये की, सिर्फ पैसे कमाने के खातिर। अब तुम्हारा पैसे तो सुन लिया मोल से 500 आप ही, बाकी ये 2000 में बिके। तो अगर ये चीज़ें हमारे अंदर हैं तो ये 5 सजाएं भी हमारे लिए होगी। जन्नत में शुरू में दाखिला नहीं मिलेगा। अगर कोई ये सोचे कि चलो बाद में तो मिलेगा, तो किस में ताकत है थोड़ी देर भी जहन्नम के अजाब को बर्दाश्त करने की? है किसी में ताकत? फिर अल्लाह नजर करम नहीं फरमाएंगे, अल्लाह बात नहीं करेंगे, दर्दनाक अजाब देंगे, गुनाहों से पाक नहीं करेंगे, कम सजाएं। अब आज क्या हो गया कि जो आदमी जितना ज़्यादा झूठी कस्में खाकर या झूठे वादे करके लोगों को उल्लू बनावे उसको उतना टैलेंटेड समझा जाता है। क्या दिमाग है इसका, अच्छे अच्छों को टोपी पहना देता है, लोग उसकी तारीफ करते हैं।
हालांकि सरासर अल्लाह को नाराज करने वाले काम, लानती आदमी है, अल्लाह इससे नाराज रहते हैं। वैसे भी आजकल का दौर ऐसा है कि खामियां जो कही जाती है वो खूबियां बन गई, और खूबियां जो है वो कमजोरियां समझी जाने लगी। कोई आदमी अच्छा है, हाजी नमाजी आदमी है, कोई तकलीफ दे उस पर सब्र करता है तो लोग उसको उसकी कमजोरी समझते हैं, तो वो कर भी क्या सकता है बेचारा, यूँ समझते हैं। और जो लोग ऐसे गोलमाल वाले धंधे करते हैं उनकी लोग तारीफ करते हैं कि क्या दिमाग दिया है फुला आदमी ने, फुला बैंक को इतने करोड़ का चूना लगा दिया, क्या टैलेंटेड आदमी, उसकी तारीफ होती है। मिजाज सबका बदल गया और मिजाज भी बदल गया सबका। खैर, तो ये कोई अच्छी चीज़ें नहीं हैं, बल्कि इस पर बड़े बड़े अजाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाए हैं। इसी तरह कुछ लोग दीन के नाम पर लोगों को उल्लू बनाते हैं, तो भाई नमाज पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, देख चढ़ा दो, ये कर दो, वो कर दो, 51 रुपये, 151 रुपये, 251 रुपये में तुमको जन्नत मिल जाएगी। बाज़े लोग तो जन्नत के परवाने लिख कर देते हैं कि तुम इतने पैसे दे दो, तुम जब मर जाएंगे, ये मैं चिट्ठी लिख देता हूँ, बापू लोग लिख देते हैं, बड़े पीर साहब जो आते हैं वो तुम्हारे कफन में रख देंगे, गोया फरिश्तों के साथ इनका सीधा कनेक्शन है, तो खोलेंगे और देखेंगे वो हाजी साहब ने चिट्ठी भेजी, इसको जन्नत में भेज दो, मजाक बना रखा है। तो ऐसे लोगों के लिए भी ये आजाद है, ये लोग भी झूठी चीज़ों के जरिए दुनिया कमा रहे हैं। अब अगर गलत तरीके से माल खाने वाला मुसलमान है तो उसको भी सज़ा होगी, और अगर गैर है उसको भी सज़ा होगी, लेकिन दोनों की सज़ा में फ़र्क है। एक थप्पड़ बाप अपने बेटे को मारता है और एक कोई दूसरा आदमी मारता है, दोनों में फ़र्क है। अल्लाह ताला को अपने ईमान वाले बंदों से मोहब्बत तो है, लेकिन अल्लाह अदल इंसाफ वाले, गुनाहों पर पकड़ भी फरमाते हैं। अगर कोई मुसलमान बंदा ये काम करेगा तो उसको भी अजाब दिया जाएगा, वो बाद में उसको जन्नत में दाखिल अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा देंगे, लेकिन सज़ा तो उसको भी होगी। अभी अल्लाह मेहरबान है, कई माओं से ज़्यादा रहम करने वाला है, तो अजाब क्यों देता है? कहा कि ये तादीबन, अदब सिखाने के लिए, कि तुमने मेरा आदमी होकर ऐसा गलत काम किया, हमारे मानने वाले होकर ऐसा काम किया तुमने। तो बाप जो थप्पड़ मारता है वो शफकत की वजह से मारता है, उसमें बच्चे का भला होता है, वो उसका भला चाहता है। तो अल्लाह ताला मुसलमानों के साथ यही सुलूक फरमाते हैं कि उसी में मुसलमानों का भला है। अगर अल्लाह का आज़ाद ना हो, अल्लाह की पकड़ ना हो, तो हमारी कौम सबसे ज़्यादा गपला करने वाली बन जाए, इसलिए अल्लाह ताला रस्सी खींचा करते हैं। और आखिरत में भी अगर अल्लाह चाहेंगे तो उसको अजाब होगा। अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर इब्ने कसीर में इस आयत के मातहत खयानत, गलत तरीके से लोगों का माल खाना, अहद और वादों को तोड़ना, उसके मुतालिक कुछ हदीसें बयान की है। असल तो ये कुरान हमेशा के लिए है और हमें अपनी ज़िंदगियों में उसकी तालीमात को उतारना है, इसलिए उन हदीसों को मुख्तसरन नकल करता हूँ। इन हदीसों में जिन चीज़ों पर लानत की गई है या जिन चीज़ों पर अल्लाह का अज़ाब बताया गया है, अगर वो चीज़ें हम में नहीं हैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्हम्दुलिल्लाह हम में नहीं, और अगर हैं तो तौबा इस्तिगफार करें। अब तक किसी का कोई हक इस तरीके से मार लिया है तो हुकूकुल इबाद तो तौबा से माफ़ नहीं होते, वो तो अदा करने पड़ते, तो उनको अदा कर दें और आइंदा इन चीज़ों से बचने की कोशिश करें। तो तफ़सीर इब्ने कसीर में एक रिवायत ये बयान की गई है, हज़रत अबू दर गिफारी रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सलाफ़तुन ला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामा, तीन किस्म के लोग ऐसे हैं कि अल्लाह ताला क़ियामत के दिन उनके साथ बात नहीं करेंगे, वला यंज़ुरु इलैहिम, उनकी तरफ देखेंगे भी नहीं, वला युज़क्कीहिम, और उनको गुनाहों से पाक भी नहीं करेंगे, वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। ये जुमला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन मरतबा फरमाया, ये बातें तीन मरतबा, अल्लाह बात नहीं करेगा, नहीं करेगा, नहीं करेगा, अल्लाह उसकी तरफ नहीं देखेगा, नहीं देखेगा, नहीं देखेगा, उसके लिए दर्दनाक अजाब है, दर्दनाक अजाब है, दर्दनाक अजाब है। अभी हुजूर तीन तीन मरतबा जो बात बयान फरमा रहे हैं उसकी कोई वजह तो होगी,
हम अपने अतबार से सोचे तो हम तो क्या समझते कि अल्लाह गफूरु रहीम है, माफ़ कर देगा। लेकिन फिर अल्लाह का आदाब ये भी तो अपनी जगह पर है। और ये सारा निज़ाम अल्लाह ने क्यों चलाया, फरिश्तों से क्यों लिखवाया जा रहा है, हमारे हाथ पैर हमारे खिलाफ गवाही क्यों देंगे, ये खाली खाली सब किया जा रहा है। इसलिए करवाया जा रहा है कि हकीकत में उसका हिसाब किताब होने वाला है, वो जिसको चाहेगा उसको माफ़ करेगा। तो वो तीन बदकिस्मत लोग जिनसे अल्लाह बात नहीं करेंगे, देखेंगे नहीं, पाक नहीं करेंगे, दर्दनाक अजाब देंगे। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, ख़ाबू व खसीरू मन हुम या रसूलल्लाह, वो तो हलाक हो गए, जिनसे अल्लाह बात नहीं करे देखेगा नहीं, वो है कौन। कौल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मुसबिलू, मुमकिन है कि हम इसमें मुब्तला हो, इजार को तखनों से नीचे लटकाने वाला। अब ये कोई मामूली गुनाह नहीं है, लेकिन हम में से बहुत सारे इसकी तरफ ध्यान भी नहीं देते। मुस्बिल कई रिवायतों में आया, तखनों से नीचे पायजामा लटकाना या लुंगी हो सलवार हो कोई भी चीज़ लटकाना ही बहुत बड़ा गुनाह है, और उस पर भी ये पांच सजाएं अल्लाह ताला देंगे। एक तो ये वल मन्नानु, एहसान जताने वाला, किसी पर कोई एहसान किया फिर आगे चलकर कोई मौका आया तो कह सुनाया, तुम तो हमारी ज़कात पर पलते हो, और तेरी शादी में लाख रुपया तो मैंने दिया था, और तुम्हारे घर पे लड़की की शादी थी तो इंतज़ाम तो मैंने किया था, और तुमको बीमारी हो गई थी तो ऑपरेशन के रुपये तो मैंने दिए थे। लोगों के सामने फिर ऐसी बात, वल मन्नान, ये भी बहुत बड़ा गुनाह है। कुरान ने भी इसको नकल किया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुबतिलु सदक़ातिकुम बिल मन्नि वल अज़ा, ए ईमान वालों अपने सदक़ात खैरात को बर्बाद मत करो, बिल मन्नि एहसान जतला कर, वल अज़ा और जिस पर एहसान किया है उसको तकलीफ पहुँचा कर। आपने किसी को दिया, अब आपने दिया है सवाब के खाते, लेकिन अब मेरा इतना काम कर दो, ये चीज़ ज़रा मेरे घर पे रख दो, अब उसको तो उसके ऊपर तो तुम्हारा एहसान है, वो ना नहीं कह सकता। भाई ये जो काम करने वाले होते हैं मजदूर, अब एक कानून है, रूल्स है कि ज़्यादा साल हो जाते हैं तो पगार बढ़ाया जाता है, लेकिन बात सेठ लोग क्या करते हैं कि रमज़ान में ज़कात इनको देते हैं, सेठ नौकर को देता है, और बेचारा नौकर पगार बढ़ाने की डिमांड नहीं कर सकता। फिर क्यों नहीं कर सकता कि अगर ये सेठ पगार बढ़ाएगा तो रमज़ान में जो देता है वो बंद कर देगा, तो ये भी तो तुम गलत फ़ायदा उठा रहे हो अपनी ज़कात के ज़रिए, सदक़ात के ज़रिए। ऐसी कई मिसालें हैं। तो वल मन्नान, एहसान जताने वाला, उसको भी अल्लाह ताला देखेंगे भी नहीं, उससे बात भी नहीं करेंगे। वल मुनफ़िकु सिलअतहु बिल हिल्फिल काज़िब या बिल हलीफिल काज़िब, और अपना सामान झूठी कस्मों के ज़रिए बेचने वाला, झूठी कस्में खा खा कर सामान, कि कसम खुदा की 5,000 में तो बिक जाता है, या 5,000 में तो मुझको पड़ा है। जैसे मैंने सुना था कि कुछ व्यापारी घर में हीला करते हैं, कपड़े के व्यापारी वगैरह, कि एक कपड़ा लाए हैं मान लो 1,000 रुपये का, अब घर में बीवी बच्चों के सामने बोली लगाएंगे, हालांकि बीवी बच्चों को खरीदना नहीं है, बस एक हीला, बीवी बोलेगी 1,200, बच्चा बोलेगा 1,500, वो बोलेगा नहीं देना है, अब दुकान पर रखा उसको, और ग्राहक से कहेगा कसम खुदा कि 1,500 में तो मांगा था मैंने दिया नहीं। ये भी तरीका है, 1,500 में तो, और मांगा नहीं था तो उसके बच्चे ने मांगा था, इसने ही सब सेटिंग किया था, ये सारे हीले हवाले। भाई इतने में बेचने का है, तुझे चाहिए तो ले जा, मुझे इतने में पड़ा नहीं, इतने में नहीं मिलेगा, नहीं दूसरी जगह नहीं मिलेगा, ऐसी चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं, ये चीज़ इतने में मुझे बेचनी है, बोलो। ऐसे जूते हीले बहाने करके जो लोग दूसरों का माल बतौरते हैं, खाते हैं, उनके लिए सब वही दे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन तीन मरतबा ये बातें इरशाद फरमाई। इसमें एक आम बीमारी जो पाई जाती है वो तखनों के नीचे पाए जाने वाली,
इसमें एक तो दुनियावी नुकसान भी है कि आप बैतुल खला जाते हैं, टॉयलेट जाते हैं, अगर वो नीचा है मुमकिन है नीचे लग जाएगा, गंदगी लगेगी, फिर आप वैसे ही मस्जिद में आ गए या घर में चले गए, इधर उधर लुंगी है या कोई भी चीज़ है, तो वो सब चीज़ें नापाक भी होगी। और बाज़ी रिवायतों में आता है कि तकब्बुल के तौर पर तखनों से नीचे लटकाने वाला, और कोई आदमी कहे कि मुझ में तकब्बुल नहीं है, मैं तो यूं ही शौक से लटकाता हूँ, तो ये आदमी भी झूठा है। जो भी नीचे लटकाएगा उसमें तकब्बुल पैदा होगा, ये चीज़ ऐसी है। और आज पूरा सिस्टम उल्टा चल रहा है, मर्द के पायजामे और पतलून और नीचे जा रहे हैं, और जिनको नीचे पहनने का हुक्म है उनके ऊपर आ रहे हैं, पिंडली तक आ रहे हैं, औरतें अब ऊंचा पहन रही हैं। बल्कि हमारे यहाँ वो गैरों का वो तो मसला है, वो भी तो गलत ही है, नीकर चड्डी सब पहन के निकल जाते हैं रात को भी, और उनको देखकर हमारी कौम भी साथ में, और हमारे नौजवान रात को वो जो हाफ पैंट पहनते हैं चड्डी, वो दोपहर में 12-1 बजे भी वैसे घूमते रहते हैं। ये बेशरम लोग हैं, घरों में उनकी माएँ हैं, उनकी बहनें हैं, भाभियाँ हैं, अड़ोस पड़ोस की औरतें हैं, सोसाइटी में रहते हैं, आपके जंगल में थोड़ी रहते हैं, तो इतने चड्डे पहन के निकल जाते, बाहर बैठे बैठे अखबार पढ़ते हैं फिर 9-10 बजे। और दिल में क्या होता है कि हम यूरोप वालों के नक्शे कदम पर जा रहे हैं, यूरोप वाले कहीं के नहीं रहे बेचारे, इन्होंने अपने नफ्स की हवा परस्ती में इतने आगे बढ़े, इन्होंने सब कुछ छूट छाट दे दी तो भी उनको चैन सुकून नहीं, इन्होंने शराब भी पी लेकिन चैन नहीं आया, जीनाकारी भी किया उनको चैन नहीं आया, फैशन भी तरह तरह की लाई उनको चैन नहीं आया, वो चैन सुकून इस्लाम में ढूंढ रहे हैं, और हम पैर पर पैर चरा कर चद्दा पहन के हमारा नौजवान अखबार पढ़ता है गली में बाहर बैठ के, फिर गल औरतों की लिबास ऊँचे, आस्तीने गायब हो रही है, पीछे से गायब हो रहा है, आगे से सब कट हो रहा है, ये सब वो चीज़ें हैं जिस पर अल्लाह की लानत बरस रही है, और शैतान फिर अपना काम करता है। तो एक आदमी वो था जो अपना पायजामा नीचे लटकाता है। तीसरे नंबर पर एक आदमी वो बयान किया था जो झूठी कसम खाकर अपना सामान बेचता है, उसके बारे में भी हमारी बात हो गई, एक हदीस थी। दूसरी एक हदीस है तफसीर इब्न कसीर में नकल की गई है, इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक आदमी कबीला एक किंदा का रहने वाला था, किंदा एक कबीला था अरब में, वहाँ का रहने वाला एक आदमी था, उसका नाम था इमराउल कैस बिन आबिस। वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि हुजूर एक आदमी ने मेरी ज़मीन दबा ली है, मेरी ज़मीन पर नाजायज़ तौर पर कब्ज़ा कर लिया है, आप हैसला फरमाएं। अब शरीयत का कानून क्या है कि जो आदमी दावा करे उसको गवाह लाना पड़ता है, इन्होंने कहा कि मेरी ज़मीन दबा ली है तो इनको दो गवाह इस बात पर पेश करने पड़ेंगे कि ज़मीन इनकी थी। गवाह दोनों मर्द चाहिए, दयानतदार चाहिए, दीनदार चाहिए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गवाह पेश करो, अगर ये गवाह पेश नहीं करता तो जिसके खिलाफ उसने दावा किया है उसको कसम खिलाई जाती है, वल यमीनु अला मन अनकर मुद्दा अलैह, जिसके ऊपर दावा ठोका है वो कसम खाएगा। तो ये जो थे इन्होंने कहा मेरे पास गवाह तो नहीं है, तो हुजूर ने कहा फिर तो वो सामने वाली पार्टी को कसम खिलाएंगे, अगर वो कसम खाने से इनकार करे तो वो ज़मीन तुम्हारी साबित हो जाएगा और वो ज़मीन आपको दिला दी जाएगी, और अगर वो कसम खा ले तो फिर उनके हक में फैसला होगा। काजी जो होता है, जज जो होता है, वो जाहिर पर फैसला करता है, सबूत चाहिए, गवाह चाहिए। तो ये जो इमराउल कैस थे उन्होंने कहा कि हुजूर वो तो बदकार आदमी है, तुम एक कहोगे तो वो 10 कसमें खा देगा, मेरी तो ज़मीन चली जाए अगर उसके कसम पर फैसला हुआ। हुजूर ने फरमाया कि कानून यही है, शरीयत में फैसला करने का तरीका यही है, तुम गवाह लाओ नहीं तो फिर उसकी कसम पर फैसला होगा। तो जो आदमी थी उन्होंने कहा कि हुजूर वो गलत कसम खावे में ज़मीन ले ले, अगर मैं अपनी ज़मीन छोड़ दूँ तो? हुजूर ने कहा तुमको जन्नत में घर मिलेगा। कहा कि मैंने वो ज़मीन छोड़
झगड़ा निपटा दिया। वहां पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात बयान फरमाई उस आदमी को सुनाने के लिए कि जो कोई झूठी कसम खाकर किसी का माल हासिल करेगा उस आदमी को अल्लाह रब्बुल इज्जत ये अजाब देगा कि ना उससे बात करेंगे अल्लाह ताला, ना उसके ऊपर नजर करम फरमाएंगे और ना तो उसको अजाब से पाक करेंगे, बल्कि उनको दर्दनाक अजाब दिया जाएगा। हाँ, अगर आदमी गलत कसम नहीं खानी चाहिए, गलत कसम खाएगा तो गुनाह होगा और जो कुछ लेगा वो हराम ही रहेगा, ना जाए। सही बात हो और कसम खाने की ज़रूरत पेश आए तो कसम खानी चाहिए, अगर तकाजा हो हालात का माहौल का तो कसम का, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई मरतबा कसमें खाई है, वल्लदी नफ्सी मुहम्मदिन बियदी वल्लदी नफ्सी बियदी, कि कसम उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान, हुजूर ने कसम खाई है। तो हलाल और जायज़ चीज़ों में सच्ची वाक़ियात में आप कसम अगर खानी पड़े तो खा सकते हैं। एक और हदीस हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन हलफ़ अला यमीनिन वहुवा फीहा फाजिरुन लियक्ततिया बिहा माल अम्रिन मुस्लिमिन लकी अल्लाह वहुवा अलैहि गज़बान, कि जो कोई कसम खाएगा हालांकि वो उसमें झूठा है फिर भी उसने कसम खाई। कसम क्यों खाई? दूसरे का माल हड़प करने के लिए, तो वो अल्लाह से इस हाल में मिलेगा कि अल्लाह ताला उस पर गुस्से होंगे क़यामत के दिन, नाराज़गी की हालत में अल्लाह ताला से उसकी मुलाकात होगी, और फैसले के दिन जब अल्लाह ताला नाराज़ होंगे तो वह आदमी फिर जन्नत में कैसे जा सकेगा। इसलिए झूठी कसमों से अपने आप को बचाना चाहिए। एक और रिवायत है कि इन लिल्लाहि तबारक व तआला इबादन, अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे हैं ला युकल्लिमुहुमुल्लाह यौमल क़ियामा वला युज़क्कीहिम, क़यामत के दिन अल्लाह ताला उनसे बात भी नहीं करेंगे, उनको पाक भी नहीं करेंगे, उनकी तरफ नज़र करम नहीं फरमाएंगे। पूछा गया कि वो कौन है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुतबर्दिन मिन वालिदैही रागिबुन अन्हुमा व मुतबर्दिन मिन वलदी, अपने माँ बाप से मुँह मोड़ने वाले यानी माँ बाप की नाफरमानी करने वाले, उनकी तरफ तवज्जो न देने वाले, ध्यान न देने वाले, ये भी इतना बड़ा गुनाह है कि अल्लाह ताला कयामत के दिन नज़र करम नहीं फरमाएगा, इनसे बात भी नहीं करेगा और उनको दर्दनाक अजाब देगा। एक और रिवायत का खुलासा है कि कयामत से पहले माहौल ऐसा होगा कि आदमी अपने माँ बाप की फरमाबरदारी नहीं करेगा, अपनी दोस्तों की फरमाबरदारी करेगा। माँ बाप जरा ऊँची आवाज़ में कह दें तो पैर पछाड़ता है आदमी उसके सामने, नौजवान आज का खासतौर पर, और दोस्त गाली भी दे दे तो हंस के निकाल देता है, आज ऐसा हो रहा है। माँ बाप से ज़्यादा इताअत दोस्तों की हो रही है, ये भी कयामत की निशानियों में से एक निशानी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने माँ बाप से बेरगबती करने वाला, उनका ध्यान न रखने वाला, उनसे मुँह फेरने वाला। दूसरा है वह मुतबर्दिन मिन वलदी ही, और अपनी औलाद से मुँह फेरने वाला यानी औलाद पर ध्यान न देने वाला, यानी औलाद के भी हुकूक है माँ बाप पर, बाप के ऊपर माँ के ऊपर। अब कोई बाप ऐसा है कि औलाद पर ध्यान नहीं देता और दोस्तों पर बहुत खर्च करता है, ऐसे लोग भी हैं, घर में खर्चा पानी नहीं देते लेकिन दोस्तों के साथ पार्टियां कर रहे हैं, मज़े उड़ा रहे हैं, उनके लिए भी ये वही थे। आगे फरमाया वह रजुल अनअम अलैहि कौमुन फकफर निअमतहुम, और कोई आदमी ऐसा है जिस पर एक कौम ने या लोगों ने एहसान किया, उसके साथ अच्छा सलूक किया, लेकिन वो उनके एहसान का बदला चुकाने की बात तो दूर, शुक्रिया भी अदा ना करे बल्कि इनकार करे कि तुमने मेरे साथ क्या एहसान, होता है ऐसा भी। कौम का जो फंड होता है ज़कात सदकात वगैरह, उसके ज़रिए आदमी स्कूल में पढ़ता है, कॉलेजों में पढ़ता है, फिर कोई डिग्री हासिल करता है, फिर बड़ा बन जाता है, फिर कमाता हो जाता है, फिर उसके अंदर अकड़ आ जाती है, फिर कोई मसला लेकर जाते कि भाई कौम का मसला है, तो क्या कौम गई तेल लेने, ऐसे भी होते हैं, मुझे अपना करने, ऐसे भी मसले होते हैं, ताकि इस पर भी अल्लाह रब्बुल इज्जत सख्त नाराज हों। खैर, तो एक और हदीस, एक और रिवायत हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु से ये भी नकल की गई है कि सलातुन ला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामा, तीन किस्म के लोग ऐसे अल्लाह ताला क़यामत के दिन उनसे मोहब्बत से बात नहीं करेंगे। एक है रजुलुन मना इब्न सबीली फजल माइन इंदहु, एक आदमी के पास पानी था
और ज़रूरत से ज़्यादा था, कोई मुसाफिर वहाँ से जा रहा था, उसने पानी मांगा, ज़रूरत से ज़्यादा है तो अभी इसने नहीं दिया। अब मुसाफिर का भी तो कुछ हक होता है बस्ती वालों पर या रास्ते में जो मकामी आदमी मिले उसके ऊपर, यहाँ पानी था ज़रूरत से ज़्यादा तो भी नहीं दिया, तो इसके ऊपर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उतने ही नाराज़ होंगे। व रजुल हलफ़ अला सिलअतिन बादल असरी यानी कादिबन, और एक वो आदमी जो असर के बाद, असर की नमाज के बाद, असर के वक्त के बाद झूठी कस्में खाकर अपना सामान बेच। अब असर के बाद की ताकीद क्यों आई? वैसे भी झूठी कसम तो सुबह में खावे के, दोपहर में खावे के, रात को खावे, गुनाह तो होगा। यहाँ खास करके असर कहा कि असर के बाद का वक्त कैसा है कि आदमी को भी एहसास होता है कि ये दिन हम ढलने को है, ख़त्म होने को है। तो इससे आदमी को ध्यान दोहराना चाहिए कि मेरी ज़िंदगी भी एक दिन ढल जाएगी, और जब ज़िंदगी ढलने वाली है फिर भी मैं गलत कसम खाकर अपना सामान बेच रहा हूँ, एक मतलब ये। या दूसरा मतलब ये कि अब असर के बाद सूरज जब गुरूब होने को होता है तो अंधेरा छाने की तैयारी होती है, उस वक्त बहुत सारे व्यापारी अपना बिगड़ा हुआ माल भी बगैर बताए बेच देते हैं, धोखा देते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए तंबीह है कि चाहे अंधेरा छाने वाला है लेकिन अल्लाह तो देख रहा है, वो ख़रीदने वाले को नज़र नहीं आएगा अब, लेकिन अल्लाह तो जानता है। हाँ, आप कहकर बेचिए, जैसे भाई शनिवार को यहाँ बाज़ार लगता है तो शाम होते होते फिर 5-5 रुपये में भी पूरे पूरे ये दे देते हैं आप, तो उसमें बेचने वाले को भी पता है कि इसकी कीमत अब 5 रुपये ही आती है, और ख़रीदने वाले को भी पता है कि ये टमाटर सुबह में 20 रुपये के मिलते थे अब 5 के हो गए क्योंकि बिके नहीं है और ये ज़्यादा लंबा टाइम चले ऐसा नहीं है, तो दोनों राज़ी हैं, यहाँ कोई मसला नहीं है, धोखे वाली बात नहीं है। लेकिन किसी को आप ऐसा अंधेरे का फ़ायदा उठाकर या शॉर्ट टाइम है उसका फ़ायदा उठाकर कोई चीज़ पधरा दे बिक्री हुई, इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नाराज़ होते हैं। और तीसरा चीज़, व रजुलुन बाया इमामन फ़इन आताहु वफ़ा लहू वइन लम युतिही लम यफ़ी लहू। एक आदमी वो है कि इस्लामी हुकूमत है, इस्लामी बादशाह है, हाकिम है, उसके हाथ पर उसने बेअत की कि मैं तुम्हारी सब बातें मानूंगा, अगर इस्लामी शरीयत इस्लामी कानून हो तो सबको बेअत करना ज़रूरी हो जाता है। एक आदमी ने बेअत तो की लेकिन अंदर से क्या इरादा है कि अगर ये कोई ओहदा मुझे देगा, कोई ओहदा, तो हम मानेंगे, और अगर कोई ओहदा हमें नहीं मिलेगा तो हम इस अमीर की बात नहीं मानेंगे। तो इस पर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नाराज़ होते हैं, और ये सब सजाए उसके लिए भी कि अल्लाह ताला उनकी तरफ नजर करम नहीं फरमाएंगे, दर्दनाक अजाब देंगे और उनसे बात भी नहीं फरमाएंगे। बहरहाल आज की जो आयत है इसमें डायरेक्ट खिताब तो यहूदियों के लिए था, लेकिन ये एक आम कायदा है कुरान का, शरीयत का, कि धोखेबाजी के जरिए या गलत बयानी के जरिए या झूठी कस्मों के जरिए जो भी सामान हासिल किया जाएगा दुनिया में तो नुकसान ही होगा कि उसमें बरकत नहीं होगी, और आखिरत में ये सारा अजाब उसको होगा। अल्लाह ताला इन खुराफात से और बुराइयों से हमारी हिफाजत फरमाए।